अरे मालिक एक फोटो खींच दियो मेरा यार, रिश्ते वाले आए मेरे। तेरी शादी हो रही है लौंडिया से? मेरी तनख्वाह लाओ, मैं भोसड़ी का नौकरी छोड़ लिया। अरे रुक जा फोटो इतना खतरनाक खींचूंगा गांड बाबली हो जाएगी तेरी। अरे हाँ तुम खींचो यार। इसे थोड़ा अंदर करो बेटे। अब देखो ये क्या हो गया? अरे मालिक फोटो यहाँ साहब बाबली खेल गई। अरे आया मालकिन। हाँ मालकिन। अरे मालकिन ये क्या कर रही है? अरे ये क्या बदतमीजी है मालकिन। अरे मालकिन क्या कर रही हो ये? मालिक है यहाँ पे, कहूँ अभी मालिक से। What do you mean? क्या समझ रखा है तुमने मुझे? मर जाऊंगी, अपनी इज्जत पे आज ना आने दूंगी। बुलाऊं मालिक को भी? इसकी मालकिन गलती गरीब की होगी, हमारी गलती थी, माफ कर दो हमें, आइंदा कभी ना होगा। और तुम तो बहुत ही नेक हो, और इतनी नेक हो कि लैट्रिन भी सलवार में करती हो। गलती हो गई, अब ना होगी। इज्जतदार फैमिली से हूँ तो इतना नीच थोड़ी ना हूँ भड़ुआ। मालिक एक बात माननी पड़ेगी तुम्हें। क्या? मालकिन है बहुत नेक। रामू इस बात को तो पूरे मोहल्ले के आदमी कहते हैं। आज तक मुझे तेरी मालकिन ने निगाह उठा के नहीं देखा। अच्छा ये बता, तेरी जो सेटिंग थी तूने उसे जाने क्यों दिया? मालिक मोहब्बत थी जो जाने दिया। अगर जिद होती ना तो पलंग पे होती, और पलंग चू चू कर रहा होता। अरे बाबा रामू तुम तो राइड लेके घूम रहे हो। चच्चा तो कह रहे झोंपड़ा है, ये तो बंगला है। कौन है बे तू? तेरा बाप। साले बोल के सरिया, घर का नौकर हूँ, इज्जत दे ले जरा। मतलब हमारे चच्चा का घर, हम उनके भतीजे, और तू हमारे चच्चा का नौकर होते जाते हम पे हाथ चलागा? तेरी नानी का। अरे मालिक, अरे मालिक, अरे मालिक। कुत्ते बड़े भौंक रहे हैं। अरे ये तो रामू है। अरे भैया कौन है रे? तू कौन है? रामू को कैसा हाथ लगाया तूने? हेलो। अरे कहाँ रह गया भतीजे? मैं चच्चा घर में ही तो खड़ा हूँ। घर में? घर के बाहर तो मैं खड़ा हूँ। ओह शिट। मालिक मुझे लग रहा है ये घर इसके चच्चा का ही दिखा है। अरे रामू इसके चच्चा का नाम भी है, दे दो, बहुत ही मार दिया। चलो मैं बैग पैक कर लूँ। एक मिनट, ये भाग क्यों रिया? मालिक इसने मेरी आंखों में गुस्सा देख लिया दिखा है, और तुम्हें पता ही है 8 को एक साथ मारता हूँ जब गुस्सा आता है तो। हाँ जब वो बात सही, चाय बना के ला। अच्छा सर में दर्द हो रहा है, लो अभी ठीक कर देता हूँ। तेरे साथ खेलने थोड़ी ना आ रही हूँ, पढ़ाई करूंगा घर पे, पापा का पैसा बर्बाद थोड़ी ना करूंगा, है ना पापा? बेटे पढ़ाई में क्या रखा? पढ़ाई को छोड़ो, उसके सिर में दर्द हो गया, उसे चुम्मा दो पहले। अरे पापा। अरे ना बेटे, उसे चुम्मा दो, उसके सिर का दर्द खत्म हो जाएगा, और हो सके तो मेरी गांव का चुम्मा भी ले ले, मेरी बाबा सिर खत्म हो जाएगी। अरे पापा सुन तो लो, कब से कराया चुम्मा दे दूं, किसे दे दूं चुम्मा? मीठा है वो, इतनी मुश्किल से तो एक लौंडा सेट हुआ, उसमें भी तुम नाटक दिखा रहे हो। अरे ऐसे नालायक बुड्ढा साला।
तुमने कितनी आसानी से बोल दिया ना कि मेरा भाई चोर है, लेकिन चोर के साथ साथ भड़ुआ भी एक नंबर का है। अरे भैया, व्हाट इज दिस टू? कौन है जो मेरी बहन को परेशान कर रहा है? भैया वो मेरा आशिक है, परेशान नहीं कर रहा, 5,000 रुपए मांग रहा है। साली आज की कर रही है, चल पापा के पास। रामू पापा कहाँ है? खुद ढूंढ ले बे, रामू पापा कहाँ है? खुद ढूंढ ले बे। स्विमिंग पूल में नहा रहा है। स्विमिंग पूल में तो पानी ना है पापा, नहा कैसे रहे हो? ये बात स्विमिंग पूल को थोड़ा ही ना पता है। नहा के निकल जाऊंगा, पता भी ना चलेगा। अरे पापा इस बात को छोड़ो, इसे देखो आज की चल रही है। अरे बेटे आज की तो चलनी है, फिल्म ही ऐसी बना दी। 20 सड़क में भारी बारिश में वाह वाह क्या किस करा भाई साहब, लोगों के खड़े कर दी। क्या पापा क्या? रोंगटे बेटे रोंगटे, चलो जाओ यहाँ से, मुझे नहाने दो। रामू एक गिलास पानी लाना। क्या है? रामू मेरा ना भैया ने फोन छीन लिया, मैं अपने आशिक से बात कर रही थी, कोई जुगाड़ हो जाएगा ना फोन का? जुगाड़ तो हो जाएगा, मेरा क्या फायदा होगा इसमें? तो रात को नंगे पैर आ जाना, कमरे का दरवाजा खुला हुआ मिले। कुतिया। ए रामू मेरे से फालतू मजाक करने की जरूरत नहीं है, 2 मिनट में गाना फटवा दूंगी, बहुत बड़ी छिनालू मैं। कहीं बन्नी हो रामू का फलान। ये पकड़। अभी तो दे दिया ना फोन, इससे बढ़िया नंगे पैर आता और खिलखिलाता हुआ चला जाता। लो भाई राजा भाई पानी। पानी? पानी कहाँ है इसमें से? पानी पानी टंकी में आगा, जा और पी ले। साले नौकर को समझ के रखा, ये तुम्हारी गाड़ी भी हम ही ढूंढ रहे। तेरी साले। अबे मैंने मारा तो मैं तो मालिक का लौंडा था, तू तो नौकर है, तू क्यों मार रहा? मैंने मानना था ना। चलो तो गलती हो गई, सॉरी। चल गलती मानने आ तो सुन, एक काम कर, मेरी सेटिंग के यहाँ जाना है तुझे। चला तो जाऊंगा मालिक, लेकिन अपनी सेटिंग का नाम तो बताओ। सीता, गीता, बबीता, कविता? नहीं नहीं समीम। समीम तो लोंडे का नाम है मालिक। अरे लोंडा ही तो है, बीच का। मालिक ये क्या लिखा बड़ा बड़ा? ए साले तुझे पता ना मैं पढ़ा लिखा ना हूँ? है? और तुम फिर रोज के रोज अखबार में क्या पढ़ो? अरे बस ऐसी देख के नक्शेबाजी झाड़ू। नमस्ते जी। अरे आइए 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 बैठिए। अरे रामू ये वही है जिनकी पिछले साल हमने 5 लाख की बेमंटी करी थी। अच्छा, और इनकी लोंडिया भी तो भगवाई तुमने। हाँ। हाँ वो तुम्हारा सुअर बन था, हमारी इज्जत से खेले तुम। अब भी मेहमान आया, चाय न मंगवाओगे? रामू चाय लेकर आओ इनके लिए। आंख मत मारो वरना गाड़ मार लूंगा। रामू बेटे चाय लेकर आओ इनके लिए, जल्दी जाओ। रामो नमकीन भी ले आना। लाओ मालिक पैसे। भाई रामू जिनने कही है उससे ले। लाओ पैसे। मेरी दाल में दर्द है, मत लेगा नमकीन। अबे ये तो पानी है गोचू। वह भाई साहब इसमें दूध और पत्ती तो ना है, चीनी डाल दी मैंने। भूसा हुए तरबूज जाए यहाँ से, मैंने पी लिया तुम्हारी चाय भाई, मेरा रोज आज। रोजा तुम्हारा, लेकिन तुम तो हिंदू हो। हिंदू हूँ तो क्या हुआ, इंसानियत का रोजा मेरा। हो गया काम भाई रामू। एक प्लेट छोले भटूरे लेकर आओ और एक लेकर आओ कॉफी। तुम्हारी माँ का।
many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my